नमस्ते साथियों, जय हिंद। आप सभी का स्वागत है ओम फिटनेस योग संस्थान गोरखपुर में। इस समय हमारे साथ जुड़ी हुई हैं मिस मंजू कुशवाहा जी, जो बहुत ही अच्छे और नेक दिल की हैं, बहुत प्यारी हैं। आज सबके चेहरे पर हंसी मुस्कान लाती भी रहती हैं। ये भी हमारे साथ फिटनेस टीम के साथ पिछले 2.5-3 महीने से निरंतर योग कर रही हैं। मैं जानना चाहूँगा मंजू कुशवाहा जी कि अभी तक आपको क्या क्या लाभ मिला, क्या क्या समस्याएँ थी। पहले समस्याओं का बताएँ। मुझे 5-6 सालों से ये सूखी खांसी थी। आज मैं काफ़ी परेशान रहती थी, लेकिन यहाँ पर योग और प्राणायाम करने से मुझे बहुत ज़्यादा लाभ हुआ है। समझिए कि खांसी नहीं आ रही है 1 महीने से। पूरी खांसी खत्म? हाँ, लगभग। अच्छा। और मुझे साइटिका पेन जो था जी। वो 2-3 महीने में मुझे टैबलेट लेनी पड़ती थी। जी। तो अब इस बार हमने टैबलेट नहीं ली। टैबलेट लेती थी पहले, अब टैबलेट नहीं ले रही हैं साइटिका पेन के लिए? अच्छा। और बस। अच्छा, साइटिका पेन का टैबलेट कितना पड़ता था आपका? हाँ? कितनी दवा कितनी की लेती थी? मंथली दवा कितनी की लेती नहीं, थी? 3-4 टैबलेट। जिस दिन दर्द होता था उसी दिन बस। जिस दिन दर्द होता उसी वैसे दिन? परमानेंट दवा कोई यानी दर्द की दवा से अब आपको राहत मिल जाती है। हाँ। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका भी। वजन में कुछ कमी हुआ कि नहीं आपका? आप ले आइए बेटी। पहले हंस दी आप। ऐसा लगता है कि कपड़े पहले से टाइट थे वो। हाँ, एल साइज पहनने लगे थे, बीच में एम साइज आ गया है। अच्छा, एल साइज से एम साइज पे आ गई, यानी 3-4 किलो आपका वो क्लास हुआ है। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। ऐसे बने रहिए। घुटने में बदलाव आपका आया कि नहीं? धन्यवाद। घुटने में आपके बदलाव आया कि नहीं? आप कह रहे थे ऐसे में आया। कितना पहले कितना था? और अब आ गया। अब इतना आ रहा है। पहले तो और बीच में और कम हुआ था, लेकिन लग रहा है फिर से आप अभ्यास छोड़ने की वजह से पूरा नहीं, बराबर कर रहे हैं। क्योंकि आप मस्ती में रह रही हैं ज़्यादा। चलिए, एक बार हमारे दर्शकों को क्या संदेश देना चाहेंगी? हम सभी दोस्तों को ये कहना चाहेंगे कि आप लोग योग करिए और करने के बाद ही आपको लाभ प्राप्त होगा, तो आप अपने से ही करने लगेंगे। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपसे दर्शकों को, बहुत धन्यवाद। अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन घंटी अवश्य दबाएं ताकि सबसे पहले मेरा वीडियो आप तक पहुँचे। जय हिंद, जय भारत।